बना रहे हैं यहाँ पे खांसी की दवाई। देखिए पाउडर शहद। हटो पीछे रहना, मैं पार फेंक दूंगी अगर आपने किया तो। ये काम नहीं करना है तुम्हारा। मैंने खानी है, मुझे खांसी हुई है। हमको हुई है खांसी। हम बना रहे हैं खाना खाने बाद। ये दवाई मिक्स पाउडर ज़्यादा हो गया इसमें, जो कि फार्मेसी का पाउडर है भाई, जो टेस्ट देता है शहद के साथ और थोड़े च्यवनप्राश वाला टेस्ट देता है। जिसको उठा कर मैं मारूंगी से नहीं निकालना है अभी। दो मुझे बहुत गंदी होती है इसकी, नोजी में जाए तो खांसी टूट जाएगा। वो मैंने गर्म होने के लिए रखा है, वो कांच है बेटे। देखिए ऐसे लाल की तरह बनता है ऐसे, जो खांसी के लिए बहुत ही अच्छा होता है ना। मेरा गला दर्द कर रहा है बहुत ज़्यादा, खांसी हो रही है बहुत ज़्यादा गाइस, जिससे मैं बात नहीं कर रही हूँ, खाना भी नहीं खाया जा रहा मुझसे। मेरे बच्चों का ध्यान कौन रखेगा अगर मैं बीमार हो जाऊंगी तो, है ना। और अर्शु भी टेस्ट कर रहा है यहाँ देखिए। पानी थोड़ी मीठा हो गया, शायद खत्म हो गया। मैं भी डालूंगा। ओ लल्ले छोटे हो आप अभी, ठहर जा, रुक जाओ। वो दूसरा लल्ला भी आ गया बाथरूम से, रुक जाओ, शायद नहीं निकल रहा है। हो गया। और मैं पीछे हो जाओ, पीछे हो जाओ, मुझे गुस्सा भी आ रहा है गले दर्द की वजह से। उधर पड़ जाओ, पड़ जाने पटाखे अभी देख लेना। मैं कह रही हूँ अर्शु, बनाते हैं हम। इसको हिलाना नहीं है, इसको पकड़ना नहीं है। और मैंने कहा पकड़ना नहीं है इसको। मैं रखूंगा। नहीं रखना अभी। अब नहीं रखूंगा। मैं मानते हैं। नीचे रखो चुपचाप, अभी नहीं पिघला है। नहीं ठंडा है। ओ ये बहुत टाइम लेता है, इसमें पाउडर ज़्यादा हो गया शायद। हाँ जी, उस लल्ले को बोल जल्दी अपना, मैं फिर मुझे नींद आ रही है। मैं दिन को सोई हूँ ना, आज मैंने काम बहुत किया है, बेड खोल के सारे कपड़ों का अंदर डालने का। चटोरे राम, ओ चटोरे चटोरे, खाना खा लिया हमने, दिन का बचा हुआ कुलचे सब्जी। हाँ जी और 2 दर्शक जो उस तरफ बैठे हैं देखिए। हम दो ही हैं काम में, वैसे घर में सब ज़्यादा काम हम करते हैं, अर्शु और मैं, और मेरे पति भी करते हैं भाई। माँ देखो। हाँ जी माँ। चाटू नहीं अभी नहीं चाटना, चाटू शिवाय कर हो गए बेटे फ्री। दिखाती हूँ मैं आपको कितना अच्छा लेप बनेगा इसका। लेप मतलब इसको अच्छे से मिक्स करना पड़ता है। हाँ हो गया ऑलमोस्ट डन। बंद कर दो इसको, चाटना नहीं है तो हटो, डालो, सो जाना नहीं। हटो अर्शु, रुको 2 मिनट, 2 मिनट रुको, 2 मिनट रुको, हटो पीछे जाओ, मैं दूंगी अपने आप। भाई बेटे इस साइड आओ, मैं अपने आप दूंगी, अभी हुआ नहीं अच्छे से। इस साइड आओ, इस साइड आओ, इस साइड आओ। ओ दवाई तो डाली नहीं मैंने, पाउडर तो डाला ही नहीं लल्ले। अरे डालना यहाँ खतरे गंदी है इसको। ना मुझे खिलाओगे? मुझे खिलाओगे? मैं खाऊंगी। नहीं मुझे खिलाना है। आप नहीं खाते दवाई? मैं खाऊंगा दवाई। तो देखिए रेडी हो गई मेरी दवाई। देखिए घरेलू नुस्खे, ये दवाई खा ले, नीचे नहीं गिरनी चाहिए, जल्दी खा। आज इसका खांड तो शिवाय खांड तो ये देखिए ऐसे बना ले पे। और लाइक च्यवनप्राश है ना, च्यवनप्राश तो अलग लगता है। रुको मैं अपने आप दूंगी, और टेस्ट भी वैसे ही होता है।
गले में बहुत लगता है। मैं खुद खांसी है चाटूंगा। तो खांसी लिए अच्छा होता है। देखो मैं अम्मा ऐसे खाते हैं। मैं भी चाटूंगा आपकी तरह। आज पापा को देते हैं। खाएंगे? लो एक चम्मच ले लो। फिर मुझे चॉकलेट अब उंगली से चाट रहे हैं हम। चॉकलेट दो। हाँ चॉकलेट नहीं है ये। दो दो मुझे भी दो। ले तो मैं चलाती हूँ अपने आप नहीं डालना उंगली। पर हैंड वॉश किए लो। हाँ करे ना मैं जानती। ले मैं कर लो। मैं खुलूंगा। आपको कपड़ों की चिंता होती है। जल्दी मुंह में डालो बेटे। मुझे दो। चॉकलेट बहुत अच्छी है। फिर मुंह रखना है खुला। इसके बाद मुंह बिल्कुल बंद कर देते हैं। बहुत अच्छा माँ चॉकलेट तो बहुत अच्छी है। मिर्च लग रही है आपको? हाँ? ले आओ। कहाँ? कौन देता है? ले लो। किसका? वहाँ बिकता है शायद। ले दो किलो। तुमने छाने में ले ली। अजी मुझे पकड़ाना। चलिए गाइस, अब बोलना नहीं ज़्यादा, मुंह बंद रखना है हमने। अब मुंह बंद रखना है, ठीक है अर्शु? बोलना नहीं है। बहुत ज़्यादा हो रही है गले में। 3 दिन हो गए। हाँ मुझे भी दब दिया ना। हाँ आपको तुम लगी दर्द? उनको नहीं होती गाइस, होती है मेरे है। पर क्या कहने, परिवार है ना, वो भी देखना पड़ता है भाई। काम करते हैं मेरे पति को। ओके गाइस, बाय बाय, गुड नाइट। अब मैं सो जाऊंगी। दूध दाद पी लिया बच्चों ने, सब सो जाना मैंने चुपचाप से। बाय बाय, गुड नाइट बोल दो। और वो ले गया कटोरा, कटोरा ले गया, वहाँ बैठ जाएगा खाना। वो देखो, और एक यहाँ चाट रहा है। बस ये लड़ना मत, मना खत्म हो गई है। बाय बाय बोलो, गुड नाइट। गला खराब है। कैसा है डकार? पहले डकार करो तब ना, तुम्हें कटोरी और दूंगी फिर कल। डकार कैसा है आपको? ऐसा ऐसे आया था। ये नहीं होता डकार, हाँ तो खांसी होती है डकार। ऐसे होती है माँ, ऐसे होती है माँ। कैसे होता है डकार? डकार ना डकार। क्या कर रहा है? मैं तेल लगा रहा हूँ, दिखाओ। किसमें? नोजी में। क्यों? ऐसे ही दिखाओ माँ। हाँ जी, लगा दे तो बस हो गया, लग गया नोजी में, बस हो गया, हो जाएगा। मुझे बस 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 हैंड में भी लगाने दो। हैंड में लगाते हैं इसको, नोजी में लगाते हैं बस, और नहीं लगाते हैं। नहीं माँ। नो चलो अब आ जाओ, भैया ने भी नोजी में लगाया है बस सिर्फ।